अरे आज तो दुकान बहुत लेट हो गया। अरे ये क्या है? लगता है ये हलवा है। चलो दोस्तों इसे ट्राई करें। अरे वाह क्या महक है, खाने में तो और मजा आएगा। दोस्तों क्या आपने कभी इस तरह से हलवा खाया है? मुझे नहीं लगता, शायद कभी आपने खाया होगा। अरे ये हलवा का पैकेट तो खत्म होने वाला है, चलो दुकान पे चले। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले। अरे गेंडे ये देख, हलवा का पैकेट खाली है। शायद तुमने ही खाया होगा इसे। अरे मैं ईमानदार चिंकी हूँ, मैं भला इसे क्यों खाऊंगी? ईमानदारी की बात तो तुम करो ही मत। अरे बाबा ठीक है।